subscribe and hit the bell icon to never miss another update from India Forums. Green and red are my favorite colors, but dhire dhire, I don't know, I'm falling in love with every color, and especially yellow, because it's so bright and positive, and you know, the sun and light, and I think everything in life should be happy and bright. So yeah, I love yellow. We all love to take a peek into our favorite actors' lives, don't we? And if our audience wishes something, it's our command. On that note, we bring to you a glimpse of actress and YouTube star Mohena Kumari Singh's house tour. So let's get into the Rewa house and see where the princess resides and spends her time when she isn't in front of the camera. Hey guys, bahut sari requests aayi thi to, you know, see my place, come to my house. To chaliye, aaj mere ghar aa jaiye aap sab mere saath. And I think Bella is right here waiting. Bella is waiting to say hi to everybody. Hi Bella. Hi Bella. Hi Bella. So Bella was my first dog. Bella 8 साल की है. जब मैंने DID किया था उसके 2 साल पहले Bella मेरी life में आई थी. And because of DID and everything मैं बहुत busy हो गई थी. तो Bella was sent to Rewa. लेकिन अब finally बहुत सालों के बाद मैंने, I mean 1 साल से I brought Bella back to Bombay to her house and she's very happy here. There's one more. Where is Bagel? Outside. Where outside? Bagel? Bagel anyways ek star hai because mere YouTube channel mein Remorov mein basically Bagel bahut bar feature kar chuka hai. So everybody knows Bagel and Bella. Actually Bagel aajkal Bella ko bahut tang kar raha hai. तो उसको थोड़ा उससे दूर रखना पड़ रहा है. ये हमारा ड्राइंग रूम है. या यहाँ पे बैठ के हम खाना खाते हैं जो मैं बहुत जल्दी करने वाली हूँ क्योंकि मुझे बहुत भूख लग रही है. और ये रही मेरी ये रिश्ता की एक निशानी विच आई विल चेरिश फॉर लाइफ. I guess ये रिश्ता had completed some few hundred years जब हमें ये मिला था. And I just hope for ये रिश्ता के मतलब मेरे बच्चे, उनके बच्चे, उनके भी बच्चे और उनके भी बच्चे ये रिश्ता क्या कहलाता है देखते ही रहे. I think audience ने ये काफ़ी possible करके रखा है. और of course DKP and Rajan sir ने भी ये possible करके रखा है. तो I'm sure this is possible. यहाँ से हमारे हाजी अली दिखते हैं और दूसरी तरफ से महालक्ष्मी मंदिर दिखता है. तो आई फील ब्लेस्ड के हर जगह से ब्लेसिंग्स मिल रही हैं. एंड दिस इज माय रूम. Mohena stays away from her hometown in the city of lights and works every day to achieve something she has dreamt of all her life. Her house speaks of simplicity and carries a classic royal vibe. This is my room. मैंने हर एक चीज अपने हिसाब से बनाई है इस रूम में. I wanted a yeah. And मेरे रूम को मुझसे ज़्यादा ये देखिए, ये महाशय और ये जो आ रही हैं ये यूज़ करती हैं. But definitely Bagel naughty है and Bella बहुत ही शांत और you know बहुत ही loving है. See, she's a sweet girl. Hey, you're a very sweet girl. Very, very sweet girl. Oh. हाँ. So, ये देखिए जिस तरह आप देख रहे हैं. My bed is being used very well. Bagel! Get off the bed! Bagel, get off the bed! Get off the bed right now! Get off, get off! Get off the bed! What are you getting crazy about? Bagel, come here. Get off the bed. Get off the bed. Clearly not listening to me. Get off the bed. Get off the bed. Get off the bed. Shh. Bella, sit.
down. यार मेरे कोई भी कुत्ते आज मुझे समझ नहीं आ रहा. Bella sit, sit. Good. Good girl. Good girl. Good girl. Good girl. हाँ. ये मेरा वॉक इन क्लोजेट है जिसके बारे में मैं बहुत एक्साइटेड थी. मेरे को पूरी जिंदगी आई वॉन्टेड अ वॉक इन क्लोजेट और वो मैंने पॉसिबल कर लिया अपने लिए. सो आई हेट टू डिस्कार्ड क्लोथ्स. मुझे कपड़े दे देने में डर लगता है बिकॉज आई नो दैट फैशन कीप्स चेंजिंग और जो हम पहले मतलब 10 साल पहले यूज़ कर रहे थे वो वापस आ जाएगा. जो हमारी मम्मी की जनरेशन का, मेरे पास मेरी मम्मी के भी कपड़े रखे हुए हैं, लाइक यू नो सम कोट्स एंड दिस एंड दैट. सो आई गेट वेरी स्केयर्ड टू गिव अवे क्लोथ्स. लेकिन मैं बहुत मुश्किल से कर रही हूँ. लेकिन आई नीडेड दिस बिग बिग क्लोजेट बिकॉज ऑफ ऑल द क्लोथ्स दैट आई हैव यू नो केप्ट इन माई लाइफ. दिस इज माई क्लोजेट एंड इट इज स्टफ्ड विथ क्लोथ्स. बहुत सारे कपड़े मुझे यू नो दे देने चाहिए या निकाल देने चाहिए लेकिन मैं बाज नहीं आऊँगी अपनी हरकतों से. दिस आर माई शूज़. शूज़ मैंने काफ़ी रिड्यूस किए हैं अपने. आई थिंक क्लोथ्स या क्लोथ्स आर माई थिंग. यू नो क्लोथ्स एंड लाइक बैग्स, ऑल सॉर्ट्स ऑफ बैग्स. आई डोंट नो वेयर ऑल दिस इज फ्रॉम बट या all these bags. A closet is a must yeah for a girl because matlab jitna bhi bada chhota kar lo, like you know kapde latkana is much easier than kapde fold karke rakhna. Always remember that kyunki I used to have a problem. Matlab pure zindagi I had this one problem ke you know kapde fold karke rakho and all that. And kya hota tha, fold karke rakhte bhi ho to wo you know crush ho jate hain. Right, so one thing which I realized after many years after getting a closet is when you hang the clothes, they you know you don't have to iron them all the time. Aapko iron karne ki zarurat nahi padegi. Wo latke rehte hain to unka wo crush bhi nahi hote. So this is something matlab god send ho gaya mere liye, you know, hangers and closet. एंड या मैं जैसे कि आपको पता है कि कपड़े कलर के हिसाब से दिन के हिसाब से कलर के हिसाब से चूज़ करके पहनती हूँ बिकॉज इट बिकम्स ईजियर एंड क्विकर यू नो टू मेक अ डिसीजन. तो आप काम पे जल्दी जा सको. वैसे मुझे काम पे भी जाना है तो आज मैंने वो नहीं किया क्योंकि मैं कुछ नए कपड़े लाई थी मुझे पहनना था. तो टुडे आई जस्ट बोथ सम न्यू क्लोथ्स दैट आई बॉट. बट अदरवाइज आई चेक ऑनलाइन कि आज का कलर क्या है और उस हिसाब से मैं फट से अपने टॉप्स, लाइक अगर पिंक है तो आपके पास पांच, मेरे से पास पांच से ज़्यादा तो टॉप्स नहीं होंगे. तो देन यू नो इट बिकम्स ईजियर कि ओके पिंक ऑलराइट दिस वन पिक गेट रेडी गो. व्हाट एल्स, दिस इज माय ड्रेसिंग टेबल. माय ड्रेसिंग टेबल इज स्टैक्ड विथ लॉट्स ऑफ थिंग्स. परफ्यूम्स है, देन सनग्लासेस and moisturizer, all sorts of things, everything. Yeah, and I got this, some really cool like lipsticks and stuff. और hair bands बहुत important होते हैं. hair bands के लिए मेरे पास rubber bands, mainly rubber bands के लिए मेरे पास एक box है because every girl knows this that हमारा hair band या तो हमारे friend के पास मिलेगा next time या तो यू नो जब आपको बाल बांधने हैं तब आपको आपका पूरा पर्स जो हर चीज़ से भरा हुआ है बस आपको आपका रबर बैंड नहीं मिलेगा. फिर आपके घर पे यू नो लाइक फॉर एग्जांपल माय मॉम इज़ देयर. वो आके मतलब मैं तो काम पे रहती हूँ तो वो आके मेरे रबर बैंड्स अपने तरफ कर लेती हैं तो मैं तो खाली हो जाती हूँ. इसलिए मैं स्टैक्ड रखती हूँ. मेरा हर एक बॉक्स मतलब यू नो रबर बैंड्स से भरा रहेगा. यू नो रबर बैंड्स एंड क्लिप्स. Yes, Vigil, what do you want? और ये देखिए ये यहाँ भी मैं हर एक कोने में आपको मेरे रबर बैंड्स मिल जाएंगे. देखिए आइए आइए देखिए देखिए हर जगह आपको रबर बैंड्स मेरे घर पे मिलेंगे. एंड यस आई लव लाइट्स एंड आई लव येलो लाइट्स.
मुझे वाइट लाइट्स इतनी पसंद नहीं है, हालांकि आई नो इट्स इम्पॉर्टेंट टू हैव वाइट लाइट्स ऑल्सो, बट मेरे रूम में एक भी वाइट लाइट नहीं है बिकॉज आई लव येलो लाइट्स. सो ये बड़े स्ट्रेटेजिकली मैंने प्लेस किया है स्टूल यहाँ पे, बिकॉज मैं रात को आई लाइक टू जस्ट सिट हियर विथ आई डोंट नो समथिंग और द अदर, या तो मेरे पास सूप रहता है, या तो बुक रहती है, या तो चाय रहती है, एंड देन आई जस्ट लुक एट द व्यू फ्रॉम हियर. ये मेरा छोटा सा विंडो है, मैं यहाँ पे भी बैठ जाती हूँ, बट मम्मा कहती हैं कि इट इज़ डेंजरस, तो फिर मैं वहाँ बैठना बंद कर दिया. एंड आई स्ट्रेटेजिकली बॉट दिस टूल फॉर माई विंडो वॉचिंग एक्सपीरियंस, माई व्यू वॉचिंग एक्सपीरियंस फ्रॉम द विंडो. सो ये जगह मुझे बहुत पसंद है. यू नो ऑफकोर्स आई पुट माई लेग्स अप ऑन द सोफा एंड मैं अपना यहाँ चिल होके या तो बुक पढ़ती हूँ या तो कुछ भी whatever. Yeah. So this is my chill space. अब मैं आपको अपनी लाइट्स दिखाती हूँ. I'm really very fond of lights a lot. Especially yellow lights. So this is one. You know, layered lights मुझे काफ़ी पसंद है, and this glass, crystal, Victorian sort of a feel तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है. I also have this, you know, mood के हिसाब से lighting where you know comes on, you make it brighter, and then basically जब मैं सोती हूँ every night, firstly, I'm reading my book. I'll show you. So every night when I sleep, I have to read. मतलब मैं अगर read ना करूँ तो मुझे नींद ना आए, या तो Candy Crush ना खेलूँ तो नींद ना आए. तो ये दो चीज़ें एक है. So I'm reading this book right now, Ikigai. It's a brilliant book. It's about Japan and how to live a healthy and happy life. मतलब ये सेल्फ हेल्प नहीं है, बट इट जस्ट शोज के जापान में इतने सारे लोग इतने खुश और इतने ओल्ड एज तक रहते हैं. सो दैट इज़ समथिंग विच आई एम इंटरेस्टेड इन एंड वेरी नाइस बुक. तो ये मैं पढ़ रही हूँ आजकल. एंड व्हाट आई डू इज़ पहले मैं ब्राइट पे स्टार्ट करती हूँ रीडिंग, फिर यू नो दो तीन पेजेस ख़त्म हो जाएँ फिर मैं उसको थोड़ा डिम करती हूँ, फिर मैं दो तीन पेजेस और पढ़ती हूँ, और फिर प्रॉपर उसे डिम कर देती हूँ कि मुझे दिखने ना लगे. और फिर मैं अल्टीमेटली जस्ट सोने से पहले आई पुट माई बुक अवे एंड आई शट दिस एंड आई गो टू स्लीप. तो ये मेरा रात का, हर रात का रूटीन है. सो या दिस इज माई मूड लाइटिंग विच गोज डिम एंड ब्राइट. फिर दीज आर माई वेरी फेवरेट लाइट्स. दीज सो बेसिकली इन रीवा वी हैव दिस पैरट रूम, और वो पैरट रूम में जो पैरट्स रहते हैं तो उनके जो केजेस हैं, वैसे हम उन्हें बाहर भी निकालते हैं बिकॉज इन द एंटायर रूम वो लोग रोम अराउंड कर सकते हैं, लेकिन जब अंदर रहते हैं तो द केजेस लुक लाइक दिस. तो ये मुझे बहुत सुंदर लगा था, सो दैट इज़ व्हाई आई गॉट दिस. सो दीज आर माय लाइट्स. एंड देन ऑफ कोर्स नाइट लाइट्स हैं, बट मैं कभी यूज़ नहीं करती हूँ हमारी नाइट लाइट्स. दोज आर द नाइट लाइट्स. ठीक है, सो इन केस यू वॉन्ट टू गो टू द टॉयलेट और समथिंग, आपको एटलीस्ट ग्राउंड दिख रहा है, बट आई डोंट यूज देम. यस, ओके. सो दिस इज माय मार्शल, ये मेरा स्पीकर है. पहली बात मैं आई विल टेल यू अबाउट दिस चेस्ट. दिस इज एन एंटीक चेस्ट. मोस्ट ऑफ द फर्नीचर इन माय रूम इज एंटीक, क्योंकि जो मेरे एंसेस्टर्स ने मुझे दिया है वो मुझे फेंक नहीं देना था. यू नो आई वॉन्टेड टू मेंटेन ऑल द फर्नीचर जैसा है, बट गिव इट अ ट्विस्ट. सो ये ब्लैक हुआ करता था, मैंने इसे ब्लू कर दिया है. ये बेड भी ब्लैक एंड येलो हुआ करता था, मैंने इसे ब्लू एंड ब्राउन कर दिया है. दोस चेयर्स, जो सोफ़ा चेयर्स आप देख रहे हैं, दे आर वेरी वेरी ओल्ड, दे आर वेरी ओल्ड, लेकिन मैंने नई यू नो टेपेस्ट्री डाल के, नया सोफा कवर्स वगैरह डाल के आई हैव गिवन इट अ मॉडर्न न्यू ट्विस्ट. सो इस टेबल को मैंने अभी तक चेंज नहीं किया है. जिस तरह ये मेरी ग्रैंड मदर का रूम हुआ करता था बाय द वे, जिस तरह से उन्होंने ये टेबल रखा है, इसमें
This was our favorite table, my grandmother's favorite table. इसमें उनकी हर चीज रहती थी. मतलब सब scattered रहता था, nothing in order. मैं इसे बहुत साफ रखती हूँ, but I've kept it just the way my grandmother had it. So that is that. This cupboard also, this used to be like a lighter brown. मैंने इसे like you know dark brown black कर दिया है. And this also is antique. You know, ये handles इसके मैंने change नहीं किए हैं. I've kept it just the way it was. This must be at least 60, 70 years old. I think maybe more. So मैंने ये black हुआ करता था, मैंने इसे white कर दिया है. And this also. Lights की बात कर रहे थे, तो look at this. This is one of my favorite lights over here around my dressing table. So coming to this Marshall, I think most of the people following me on social media know कि मैं अपने speakers से बहुत प्यार करती हूँ. Marshall is my favorite speaker. ये मेरा like you know पहला हल्का expensive वाला speaker था. So this is something which I'm very excited about. And plus मुझे as you can see like I love antique things. I love yellow lighting. तो उस taste के हिसाब से I had to get a Marshall speaker because it's got this vintage feel and you know all the rock bands use Marshall and I love rock music, so yes, Marshall. And by the way, this is very cool. Isme aap guitar bhi apna electric guitar attach kar sakte ho by just you know plugging it in. So jab bhi mere paas kabhi electric guitar hoga, so I'm sorted. This is something which a friend got from Dubai. ये ऊँट है. My fiance Suyash has given me. ये Goa गए थे तो वहाँ से लेके आए. I like the cool collections, so he got me this. Then this is a picture of me, my mother and my cousin brother Saksham. हम कहाँ गए थे? हम Phuket गए थे और वहाँ पे हम canoeing कर रहे थे, तो हम boat पे बैठ के ये photo खिंचाई थी. And this was amazing क्योंकि इसके बाद हम caves के अंदर घुसे थे, you know, water के साथ. ये मेरी अगरबत्ती stand, ये मेरे ये मुझे शिवांगी ने दिया है. This was for my birthday. I think she knew that I love Buddha, and it's a beautiful gift that she gave me. I love it. मैं Buddha बहुत follow करती हूँ. ये मैं धर्मशाला से लाई थी. This is something very interesting. I guess I'll show you. जब मुझे you know calming कुछ चीज़ करनी होती है, अब you know I do this when I'm sitting alone or with my friends. इसके वाइब्रेशंस बेसिकली यू हैव टू वेट टिल द वाइब्रेशंस गेट ओवर. इसके वाइब्रेशंस बहुत ही लाइक पॉजिटिव एनर्जी एमिट करते हैं. एंड यू कैन आल्सो डू इट विद वाटर. आप जब वाटर के साथ इसको देखोगे तो यू विल बी लाइक वाओ व्हाट इज हैपनिंग. इट्स ब्यूटिफुल. इसके बहुत पॉजिटिव वाइब्रेशंस एमिट होते हैं. दैट इज समथिंग विच आई रियली लव. मैं विपासना पे गई थी लास्ट ईयर एग्जैक्टली दिस टाइम. मैं धर्मशाला में विपासना में थी, यानी कि मैं बात नहीं कर रही थी 10 दिन के लिए. आई गॉट आउट एंड वन ऑफ द फर्स्ट थिंग्स दैट आई बॉट आफ्टर विपासना वॉज दिस. आई विश आई न्यू व्हाट इट्स कॉल्ड. ये भी मेरे बुद्धा हैं. सो बुद्धा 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 बुद्धा. देयर इज अ लॉट ऑफ बुद्धा दैट आई हैव. आई बिलीव अ लॉट इन बुद्धा एंड बुद्धा की जो टेक्निक्स थी यू नो लाइफ को जीने की. एंड या आई एम अ ह्यूज बुद्धा फैन. एनीवे तो ये इसमें लाइट जलती है, अनदर लाइट थिंग. आई लव बाइक्स. आई लव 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 बाइक्स. मुझे बाइक्स चलाने का, बाइक्स देखने का बहुत शौक है. आई वुडन से कि मैं मतलब बहुत
डिटेल में मुझे सारे बाइक्स के नाम वगैरह पता है. आई डोंट नो मच बट देर समथिंग अबाउट बाइक्स एंड अ फ्यू बाइक्स दैट आई रियली रियली लव. सो ये मुझे एक एक स्टोर में मिला था वे यू गेट लाइक दीज कलेक्टर्स दीज. तो ये आई जस्ट हैड टू पिक इट अप एंड इट वॉज येलो एंड ब्लैक एंड आई लव दैट येलो. आई लव इट. एज यू कैन सी माई वॉल इज ऑल्सो येलो. धीरे धीरे सो ग्रीन एंड रेड आर माई फेवरेट कलर्स. But dheere dheere I don't know, I'm falling in love with every color and especially yellow because it's so bright and positive and you know the sun and light and I think everything in life should be happy and bright. So yeah, I love yellow. Yeah, so this is my room. Ashima has been you know behind me like aap to matlab ab karke raho. Thank you so much Ashima for making me do this, finally hunting me down and you know making sure ki maine ye house segment kiya jo bahut din se I guess requested tha. Lot of people were asking for it, so here you go. This is my I think hopefully fun filled segment and ek insight mil gaya hoga aapko mere bare mein. Of course bahut sare logon ne mere previous you know house wo dekhe hain house segments but usme mera room kuch alag tha. I just want to say that mera pura house renovated tha and I had not renovated my room because maine ye thaan ke rakha tha. Maine ye mama se bhi aur papa se bhi kaha tha ki when I can, जब मेरे पास उतने पैसे खुद के होंगे कि मैं अपनी खुद की गाड़ी ले सकूँ और अपना खुद का रूम कर सकूँ तभी मैं करूँगी. एंड नाउ आई हैव फाइनली यू नो मेड माई रूम एंड देयर स्टिल लॉट ऑफ स्टफ लेफ्ट बट आई फाइनली मेड माई रूम बिफोर मेरी शादी हो जाए एंड आई हैव शोन इट टू यू गाइज सो नाउ यू नो वॉट माई रूम लुक्स लाइक. हे गाइज, चेक आउट आवर रीवैम्प वेबसाइट एट www.indiaforums.com टू गेट योर डेली डोज ऑफ एंटरटेनमेंट. Hi everyone, this is Mohena. You're watching me on India Forums. Do subscribe to this channel.